खांसी की प्रॉब्लम। खांसी की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा तब होती है जब मौसम चेंज होता है। क्लाइमेट चेंज होने पर खांसी की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा देखा जाता है। मैं भी यहाँ बहुत से पेशेंट ऐसे देखता हूँ जो इन इन दिनों में ज़्यादा आते हैं, जिन दिनों में मौसम चेंज होता है। इसकी वजह से उनको खांसी होने लगती है, तो फिर वो आते हैं, डॉक्टरों के पास जाते हैं, कुछ केमिस्ट पे भी आते हैं। तो दोस्तों आज मैं बताऊंगा कि खांसी जो है किस तरीके से हम ठीक कर सकते हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से जो खांसी होती है। कई बार ऐसा भी केस देखा गया है जब बलगम वगैरह जब हो जाता है सीने के अंदर, तब भी होता है, या गले में किसी डस्ट एलर्जी की वजह से जो है ना, डस्ट की एलर्जी की वजह से जब हो जाता है इन्फेक्शन, तब भी देखा गया है। और कई हद तक ये भी देखा गया है कि ऐसे फीवर वगैरह होने लगता है, जुकाम वगैरह होने लगता है, तो उसमें खांसी भी हो जाती है साथ साथ। तो खांसी से कोई वैसी प्रॉब्लम तो है नहीं, इसका सॉल्यूशन हैगा, लेकिन बहुत लोगों की बहुत पुरानी पुरानी खांसियाँ होती हैं, तो वो भी मैं बताऊंगा इसको कैसे ठीक कर सकते हैं इसी सिरप से। एक ही सिरप का आज मैं रिव्यू करूंगा, जैसा कि आपने मेरे थंबनेल में देख ही लिया होगा, कफ डेक्स सिरप का आज हम रिव्यू करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आइए शुरू करते हैं अपने वीडियो। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, और अच्छी लगे तो शेयर भी कर लेना। तो आज हम कफ डेक्स सिरप पे बात कर रहे हैं। कफ डेक्स सिरप किसी भी खांसी के लिए बेहतर है, आप इसे यूज कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ इसके अंदर क्या क्या कॉम्पोजिशन होते हैं और ये कैसे वर्क करता है, और इसके यूजेस, इसके साइड इफेक्ट सब बताऊंगा मैं, बने रहिए हमारे वीडियो में। सो दोस्तों, यह है कफ डेक्स सिरप। इसे सिप्ला कंपनी बनाती है और इसका प्राइस मैं आपको बता दूं, 91 रुपये इसका प्राइस है। और ये आपको मार्केट में किसी भी केमिस्ट पे मिल जाएगा, कहीं पे भी मिल जाएगा। अगर कहीं ना मिले तो जो मैं कॉम्पोजिशन बताऊंगा उस कॉम्पोजिशन को बता के आप ये मेडिसिन ले सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथ्रोफेन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनिया क्लोराइड एंड ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड होता है इसके अंदर, जो कि हमारी किसी भी तरीके की खांसी, चेस्ट में इन्फेक्शन की वजह से जो खांसी होती है, बलगम जो होता है उसकी खांसी, या फिर क्लाइमेट चेंज की वजह से खांसी, टॉन्सिल की वजह से भी खांसी, इन सब को ये ठीक करता है। सो दोस्तों आइए इसकी यूजेस जान लेते हैं, हम इसका इस्तेमाल किस तरीके से करते हैं जान लेते हैं। इसको दिन में 3 बार लेना है, 2-2 चम्मच सुबह शाम दोपहर खाना खाने के बाद। और कुछ परहेज भी आप लोग कर सकते हो। परहेज, चावल वगैरह उस टाइम पे नहीं खाना चाहिए, ठंडा होता है चावल, तो वो नहीं खाना चाहिए, और ठंडी चीज़ें नहीं लेनी चाहिए, आइसक्रीम वगैरह, ताकि ये खांसी जल्दी ठीक हो। तो आइए जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं। तो दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट नॉर्मली वही होते हैं, ईचिंग वगैरह। वैसे तो इसके साइड इफ़ेक्ट मैंने आज तक कभी नहीं देखे। तो ईचिंग वगैरह होता है, खांसी का सिरप है, और किसी को भी पिला सकते हैं। अगर आप बच्चे को पिलाना चाहते हैं तो बच्चे के लिए जो होता है अलग सिरप आता है, ये बड़ों के लिए है। तो दोस्तों आपने जाना कफ डेक्स सिरप किस तरीके से हमारे शरीर में काम करता है। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय।